अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू वीवर्स। आज जौन सी मैं आपको रेमेडी शेयर करूँगी, ये रेमेडी है कफ के बारे में। जब आपको कोल्ड की वजह से या किसी वायरली की वजह से किसी भी वजह से नज़ला ज़ुकाम बुखार होता है, एंड पे खांसी रह जाती है। जब एंड पे कफ रह जाती है, खांसी रह जाती है, तो इतनी वीकनेस और तकलीफ़ होती कि खांसने की भी हिम्मत नहीं होती। उसके लिए इंतहाई आसान, आजमूदा, नहायत ही मुफीद, बेज़रर, इसका नुकसान नहीं, एक नुस्खा है जो कि मैं आपको शेयर करूँगी। प्लीज़ आप ज़रूर आजमाए देखें। जब भी आपको खांसी हो, फ़ौरन आप चीनी खा लें। थोड़ी सी चीनी, हाफ़ टी स्पून, हाफ़ से हाफ़ टी स्पून, 1 टीस्पून, डिपेंड है अगर आपको शुगर नहीं। अगर हाफ़ से हाफ़ टी स्पून भी खाएं तो आप देखेंगे आपकी खांसी को फ़ौरन फ़र्क पड़ा है। जब भी खांसी का दौरा पड़े, जब भी खांसी आए, शिद्दत पकड़े, फ़ौरन आप चीनी को अपने मुंह में डाल के आहिस्ता आहिस्ता चूसें। आप देखेंगे कि काफ़ी आपको फ़र्क पड़ा है। ये वाली रेसिपी इंतहाई आसान है, आजमूदा है, नहायत मुफीद है, बेज़रर है, इसका नुकसान नहीं है। ये आप देखेंगे कि इससे आपको काफ़ी फ़र्क पड़ा है। इसको आजमाएं। लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। जज़ाकुमुल्लाह ताला एहसन जज़ा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।